Floodwater leaves behind hidden dangers. It is important to remain watchful. Go back home only after official go-ahead. Get all electrical equipment checked. Check water and sewer lines too. Stay away from slippery flood debris and sharp objects. Watch out for broken electric poles and wires. Use mosquito nets to prevent malaria. Drink boiled or chlorinated water. Don't eat what has been in flood water. Don't let children play in flood water. Help others if you can. Be smart, be prepared. बाढ़ के जाने के बाद आप ऊपर दिए गए निर्देशों का पालन जरूर करें, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको अनेक डिजीजेस हो सकते हैं। आप इसके अलावा और अनेक खतरनाक परेशानी में फंस सकते हैं, जैसे कि सांप वो भी आपको कुछ परेशान कर दे, या फिर आप इलेक्ट्रिक करंट के झटके में आ जाए, और तरह तरह के अन्य बातों का। इसलिए जब भी बाढ़ के बाद आते दूसरे की मदद करें और सारे अच्छे से अपनी साफ़ सुथरा जगह और जितने भी गंदगी हो गई उन्हें साफ़ सुथरा कर कर चारों बगल बेड उड झाड़ कर आराम से घर में घुसे। और याद रखें, टॉर्च या रोशनी जहाँ पर हो वहीं पर जाए, जहाँ अंधेरा हो या रात हो उस समय अंदर किसी भी कमरे या किसी जगह ना जाए, क्योंकि वहाँ पर खतरनाक बिच्छू सांप आदि हो सकते हैं। इसलिए आप इन निर्देशों का जरूर पालन करें।